हजारों सालों की हिस्ट्री में एक भी नाम आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिस व्यक्ति के अंदर सेक्सुअल सिन की कमजोरी हो, जिसका व्यभिचार कंट्रोल में ना हो और उसे परमेश्वर ने बड़े काम के लिए इस्तेमाल किया हो, उसे विजन दर्शन दिए हों, वो लंबा चला हो। एक भी नहीं है। क्योंकि ये दो चीजें ऐसी हैं, सेक्सुअल सिन, पाप, सेल्फ सेक्स करना, मूवीज देखनी, गलत काम करने, मैरिज के बाहर जाना। क्योंकि अगर आप कुंवारे होने का बहाना लगाकर ये पाप करेंगे, मैं आपको लिख के देता हूं रेड साइन करके कि शादी के बाद भी आप ये पाप करेंगे, मैं आपको बता रहा हूं। क्योंकि ये स्पिरिट है, अगर अब कंट्रोल नहीं की तो मैरिज के बाद भी आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। अगर आपने अब इसे कंट्रोल किया, मनी मैटर में आप वफादार हैं परमेश्वर के साथ, पैसों में आप वफादार हैं, व्यभिचार में आपने कंट्रोल कर लिया है, आपने बहुत हिस्सा कवर कर लिया। क्यों परमेश्वर डैनियल का नाम ले रहा है मालूम? क्योंकि डैनियल जो था व्यभिचार के पाप से कोसों दूर था। या तो वो खोजा बना के अलग कर दिया गया था, उसे मालूम था। अब वो तो खोजा था, पौलुस को देखो, वो खोजा नहीं था, वो मर्द था पूरा, लेकिन मैरिज नहीं की उसने। और अगर आप देखेंगे वो हेवन में गया, उसने दर्शन देखे, उसने विजन देखे। या जो लोग मैरिड थे और परमेश्वर ने उन्हें दर्शन दिए, वो सिर्फ अपनी वाइफ या अपने हस्बैंड के साथ ही वफादार थे और उन्होंने कहीं भी अपना मुंह काला नहीं किया। जिन्होंने इस पाप के ऊपर कब्जा नहीं किया, मैं आपको बता रहा हूं, परमेश्वर ने कभी भी उन्हें ज्यादा इस्तेमाल नहीं किया, ना ही उन्हें दर्शन दिए हैं, ना ही उनके दिमाग को खोला है, ना ही अपने भेदों को उन लोगों के ऊपर जाहिर किया है। पूरी बाइबल खोल के देख लो। डैनियल हो सकता है, यह 100% श्योर नहीं है, लेकिन भविष्यवाणी के अनुसार जो की गई थी, यह पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ना तो उसकी पत्नी का जिक्र है ना बच्चों का जिक्र है, कि हो सकता है वो खोजा बना दिया गया हो। पौलुस क्या कहता है? अगर तेरे पत्नी है तो उससे अलग ना हो, अगर पत्नी नहीं तो उसकी खोज ना कर, अगर मैरिड है तो अपनी पत्नी का ही हक पूरा कर, उससे अलग ना हो, अगर अनमैरिड है तो परमेश्वर को खुश करने की कोशिश कर। क्यों वो कह रहा है? क्योंकि जितने लोग आपको व्यभिचार के पाप में मिलेंगे, वो कभी भी परमेश्वर से डिवाइन विजन दर्शन नहीं ले सकते और कभी भी आत्मिक लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते। कितने मेरी बात को समझ रहे हैं? और शैतान सबसे बड़ा धोखा इसी लाइन में लोगों को दे रहा है। आप फेसबुक उठा के देख लो, आपको नंगी औरतें आराम से मिल जाएंगी। आप जस्ट अपना काम भी करेंगे, आपको नंगी औरतें वहां मिलेंगी। क्यों? शैतान बुरी कोशिश कर रहा है मैनकाइंड को इस पाप में घुसाने की। जो नंगे जो कपड़े आज से 15 साल पहले ब्लू मूवीज में दिखाते थे, अब वो लोगों के नॉर्मल कपड़े हो चुके हैं। अगर आप देखेंगे इंटरनेट, क्यों? शैतान चाहता आप इस सिन में घुसें, आप इस पाप में घुसें और वो उस डिवाइन विजन को, लाइट को, रोशनी को, अगुवाई को, ग्रेस को आपकी लाइफ पर ब्लॉक करे और आप सिर्फ नाम के मसीही हों, आपकी लाइफ में कोई काम परमेश्वर ना कर सके, ताकि विरोधियों को आपके खिलाफ बोलने का मौका मिले। इतने मेरी बात को समझ रहे हैं? इस भविष्यवाणी के अनुसार जो दूसरा राजा में की गई और उस वचन के अनुसार जो डैनियल में लिखा है, उस वचन के अनुसार जो पौलुस ने लिखा है, उस वचन के अनुसार जो यूहन्ना प्रकाशित वाक्य में लिखा है, आपको यह बात समझ आएगी कि जो लोग इस पाप से दूर रहे हैं, परमेश्वर ने उन्हें ग्रेटली यूज किया है। अगर आप देखेंगे पुराने नियम में लोग कहां गिरे? व्यभिचार में। दूसरा, पैसों में। अगर व्यभिचार वाला हिस्सा उनका सही है तो पैसों में गिरने की कोशिश हो जाती है। अगर व्यभिचार में नहीं गिरे, पैसों में नहीं गिरे, आपने बहुत कुछ कवर कर लिया। अगर आप इन दो चीजों में नहीं गिरे तो। कितने मेरी बात को समझ रहे हैं? और होता क्या है, जब आप इन चीजों पर कब्जा करना शुरू करते हैं, आप इन चीजों के ऊपर अपने शरीर पर काबू करना शुरू करते हैं, होता क्या है? हेवन ओपन होता है। स्पिरिचुअल रेल्म में, आत्मिक रेल्म में एक लाइट आपके ऊपर आनी शुरू होती है। आप क्लियर होना शुरू हो जाते हैं, कंफ्यूजन खत्म होनी शुरू हो जाती हैं, रास्ते ओपन होना शुरू हो जाते हैं, बहुत से वेज आपकी लाइफ में ओपन होते हैं,
बहुत से संघर्ष जो आप कर रहे हैं वो खत्म होना शुरू होते हैं, डिवाइन हेल्पर आना शुरू होते हैं। जो लोग फ्रूटफुल नहीं है आपकी लाइफ में, लेकिन आप उनको छोड़ नहीं सकते, परमेश्वर उनको आपसे अलग करता है। बहुत सी चीजें आपकी लाइफ में होती हैं जो आपके बस में नहीं होती, लेकिन जब आप खुदा के वचन पे चलना शुरू हो करते हैं वो आपकी लाइफ में होना शुरू होती हैं। फिर आप क्या होता है, आप 6 महीने में, साल में, 2 साल में अपने आप को कहीं अधिक ऊपर पाते हैं जहां आप 2 साल पहले थे। कहीं ग्रेस में पाते हैं जो आपकी लाइफ में पहले थी। आप अपने आप को फ्लो होता हुआ देखते हैं, हर काम में फ्लो शुरू होता है। हर बच्चे, आपकी फैमिली, आपका बिजनेस, आपका फाइनेंस, आपका बॉडी, सेहत, हर एक चीज पे आप खुदा की बरकत को देखते हैं। हालेलुया, जोर से बोलो हालेलुया। आप देखना क्या होता है, आप देखना किस तरह से आपको पता चलता है। जब आप प्रेयर में बैठेंगे वो विजन में बात करेगा, सपनों में बात करेगा, दर्शनों में बात करेगा। हालेलुया। वो सपने, वो दर्शन, वो विजन आपके लिए ऐसा, वो डिवाइन जो लाइफ लोग कभी कभी महसूस करते हैं अपनी लाइफ में, वो हम रोज महसूस कर रहे हैं। क्यों? हम वो रेलम में पहुंच गए हैं, वो चीज पे पहुंच गए हैं, वो चीज को हमने काबू कर लिया है, उस पे कब्जा कर लिया है, उसको मास्टर कर लिया है, सालों उस पे चल लिया है। इसलिए हमारा एटमॉस्फेयर आसपास का चेंज हो चुका है। आप उस लाइफ को इमेजिन भी नहीं कर सकते जो मैं और मेरा परिवार जी रहे हैं, इमेजिन भी नहीं कर सकते। अगर मैं उसे बताऊंगा तो वो आपको लगेगा कि मैं आपको पता नहीं क्या चीज बता रहा हूं। हमें मालूम है फ्यूचर में क्या होने वाला है, कौन से चीजें हमें हमारी वेट कर रही है, शैतान क्या प्लान कर रहा है, उसको टाइट कर देंगे यीशु के नाम में कान पकड़ के। अगर आपने व्यभिचार और पैसा इन दोनों पे मास्टर कर लिया, आपने कब्जा कर लिया। इसलिए इस सेवकाई में लोगों ने व्यभिचार किया, मैंने निकाल दिया। मैंने कहा अपने नाम के आगे तुम पास्टर भी नहीं लगा सकते, तुम कहीं और जाओ, वो तुम्हें बिशप बोल दे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यहां नहीं हो सकता। मेरा स्टैंडर्ड है खुदा के वचन के मुताबिक इस मिनिस्ट्री का। व्यभिचार में तुम कमजोर हो, पैसे में कमजोर हो, तुम यहां का हिस्सा नहीं हो सकते, इस विजन का हिस्सा नहीं हो सकते। मुझे वही लोग चाहिए जो मेरे जैसे हों, ताकि मैं बोझ उठा सकूं, काम कर सकूं। इसलिए अनइमेजिनेबल ग्रोथ है चर्च की। लोग समझ नहीं पा रहे हो क्या रहा है, और देखो आगे होता है क्या। जब संडे लोग देते हैं कि इस चर्च का एंड हजारों फुट में है, उनको यह नहीं मालूम कि एक इतना बड़ा ओवरफ्लो पीछे मैं तैयार कर रहा हूं अगले साल के लिए। मैं एडवांस में चल रहा हूं। हालेलुया। उसने इतना बड़ा हॉल कैसे भर सकता है? 5 लाख स्क्वायर फुट का हॉल कैसे कोई भर सकता है? वो अभी इसी इमेजिनेशन में है, और मेरा दूसरे लाखों स्क्वायर फुट का हॉल पीछे तैयार कर रहा हूं मैं। अगले साल के लिए तैयारी शुरू हो रही है, एडवांस में। आप बढ़ सकते हैं अगर आपने बाइबल के स्टैंडर्ड को फॉलो कर लिया। हर चीज का टाइम रखो अपने घर में। प्रेयर का एक टाइम है, अपने परिवार के साथ समय व्यतीत करना एक समय है, एक टाइम है। वो टाइम निकल गया, प्रेयर का टाइम है। मेरे बच्चे तब से प्रेयर कर रहे हैं जब वो 1-1, 2-2, 1.5 साल के थे, 2 साल के थे, 2.5 साल के, तब से प्रेयर में बैठ रहे हैं। फुल फायर प्रेयर, फुल। आप निराश नहीं होंगे अगर वचन को स्टैंडर्ड बना लिया। अगर अपने बच्चे को छोड़ दिया कि अभी बच्चे है, अभी बच्चे है, वो बच्चा जब 15-20 का हो जाएगा फिर तुम्हारे हाथ नहीं आएगा, फिर तुम पीछे भागोगे, फिर वो हाथ नहीं आएगा। खुदा ने कहा बच्चे को उसी लाइन में चलाओ जिसमें तुम उसको देखना चाहते हो। जब वो बड़ा हो जाएगा उससे हटेगा नहीं। हालेलुया। वचन स्टैंडर्ड होना जरूरी है। मैंने आपको 2 वर्सेस दिए हैं, इनको फॉलो करो। आपको बताया है कि क्यों परमेश्वर इनका नाम लेता था, क्या खासियत थी इन लोगों में। परमेश्वर क्या एक्सपेक्ट करता है आप लोगों से, मुझसे, कलीसिया से, नए लोगों से, पुराने लोगों से, क्या एक्सपेक्ट करता है, मैंने आपको बताया है। अगर आपने इन चीजों के ऊपर मास्टर कर लिया, आप अपनी लाइफ को इजी होता देखेंगे। एवरी ईयर इजी होंगे, हर मंथ इजी होंगे। लाइफ इजी के बाद इजी के बाद इजी होती जाएगी, आसान होती जाएगी, ब्लेसिंग्स बढ़ती जाएगी, इजीनेस बढ़ती जाएगी।
इतना फ्लो में आप चले जाएंगे कि लोग देखेंगे कि आप जीते कैसे हैं, ये कैसे पॉसिबल है, ये लाइफ कैसे पॉसिबल है, ये ग्रेस क्या है। मेरे घर में जब नॉन बिलीवर लोग मुझसे मिलने के लिए आते हैं, जो मेरा कोई ना कोई काम देख रहे हैं या मेरे साथ संबंधित हैं, वो अपनी भाषा में उस घर की प्रेज करके जाते हैं कि पता नहीं इस घर में वाइब्रेशन कैसी है। उनको मसे का नहीं मालूम, प्रेजेंस का नहीं मालूम, लेकिन वो अपनी भाषा में बताते हैं। एक नहीं, बहुत से जन जो हमारे घर में आते हैं, रीजन परमेश्वर की प्रेजेंस, उसकी स्पिरिट। हालेलुया। लोग भी महसूस करेंगे आपकी ग्रेस को जो आपकी लाइफ के ऊपर होगी जब आप परमेश्वर के वचन को अपना स्टैंडर्ड बना लेंगे। अगर आपका मोबाइल आपको गिरा रहा है, इसे ब्लॉक कर दो, फेसबुक डिलीट कर दो, इंस्टाग्राम डिलीट कर दो, डिलीट कर दो वो चीजें जो आपको लगता है कि अभी आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ का कारण नहीं हो रही, बल्कि आपको गिराने की कोशिश कर रही। फायदा आप ही का होगा। परमेश्वर तो अपनी जगह बैठा है, यहोवा परमेश्वर का सिंहासन लगा है, जीसस क्राइस्ट दाहिने हाथ बैठे, वो तो अपने सिंहासन पर हैं। स्वर्ग भी तैयार है, नरक भी तैयार है। आपका फायदा और आप ही का नुकसान है। कितने मेरी बात को समझ रहे हैं? अपने हाथों को उठाओ। थैंक यू जीसस। अपने घुटनों के बाहर आ जाओ। सॉन्ग चेंज कर दो, स्पिरिट का सॉन्ग का। अपने घुटनों के बाहर आ जाओ। प्रभु से मांगो कि प्रभु मैं इन 2 कामों में तेरे साथ वफादार रहूं। चोरी में, व्यभिचार में मैं कभी ना पड़ूं।